कानपुर कैंपस में खुश आमदीद आपका अपना चैनल और आज की वीडियो में जो बात होने वाली है वो है यकीनन बहुत सारे लोग पूछते हैं बाहर जो बैठे हैं बाहर से मुराद बाहर के मुल्कों में क्या वो वहाँ से बैठकर वर्चुअल यूनिवर्सिटी से डिग्री कर सकते हैं या तलीम जारी कर सकते हैं तो बिल्कुल इस सवाल का जवाब है कि वो बिल्कुल कर सकते हैं और यूनिवर्सिटी वहाँ पे भी काम करती है और किस तरह करती है ये चीज़ें मैं आपको अभी इस वीडियो में बताऊंगा उससे पहले आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और कमेंट सेक्शन में अगर कोई मालूम आपको चाहिए हो तो आप पूछ सकते हैं बाकी स्टूडेंट के साथ शेयर कर लीजिएगा ऐसे तमाम जो बाहर से बैठ के यूनिवर्सिटी से कोई भी डिग्री करना चाहते हैं तो इस वीडियो में हम ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे सबसे पहले हम जरा थोड़ा सा आपको बता दें यूनिवर्सिटी के बारे में यूनिवर्सिटी ये एक फेडरल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है और जो पाकिस्तान के सदर होते हैं वो इस यूनिवर्सिटी के चांसलर होते हैं यानी कि इस यूनिवर्सिटी की जो डिग्री है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के साइन के साथ जारी की जाती है अब जो सिस्टम है यूनिवर्सिटी का वो इस तरह है कि ये एक आई सी टी बेस्ड यूनिवर्सिटी है आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जरिए कंप्यूटराइज़ ऑनलाइन दी जाती है और इसीलिए आप कहीं पे भी बैठ के किसी भी मुल्क में बैठ के अपनी डिग्री कंप्लीट कर सकते हैं अपने जॉब के साथ साथ तो बहुत सारी मालूम हैं मैं इस सारी की सारी यहाँ पे आपको बता नहीं सकता इसलिए आप कोशिश करें कि जो वी की वेबसाइट है वहाँ पे भी आपको इस तरह की मालूम मिल जाएंगी तो आ, ये यूनिवर्सिटी कराती क्या क्या है सबसे पहले तो जरूरी यह सवाल है आपके लिए जानना कि क्या कराती आप यूनिवर्सिटी की साइट के ऊपर आएंगे और उसके बाद आपने फैकल्टीज में चले जाना है फैकल्टीज में आपको यहाँ पे देखें तो मैं इसको थोड़ा सा जूम ऑट कर रहा हूँ फैकल्टीज में आप देखें फैकल्टी ऑफ आर्ट्स फैकल्टी ऑफ सी एस फैक्ल्टी ऑफ एजुकेशन मैनेजमेंट साइंस टेक्नोलॉजी और बहुत सारे शार्ट कोर्सेज हैं अब जो चीज़ें नहीं कर सकते वो मैं आपको बता देता हूँ बाकी इसके अलावा सारी की सारी चीज़ें कर सकते हैं फैकल्टी ऑफ साइंस में आ जाएँ जरा और इसमें दो प्रोग्राम ऐसे हैं और वो प्रोग्राम क्या हैं बी एस वाले बी एस वाले बायोन्फर्मेटिक बायोटेक्नोलॉजी जोलॉजी और इसके बाद जो डिप्लोमा है आपका मालिकुलर बायोलॉजी बायो ये नहीं कर सकते और साइंस की डिग्री में आप एसोसिएट डिग्री जो है ये एडीपी साइंस और मैथ कर सकते हैं ये जो तीन है और नीचे वाला ये डिप्लोमा दो ये तीन और पाँच ये आप नहीं कर सकते इसकी वजह ये है कि इनमें होते हैं प्रैक्टिकल्स और प्रैक्टिकल लाजमी होते हैं इसलिए आपने आप ये डिग्री इन में से कोई भी नहीं कर सकते इसके अलावा यूनिवर्सिटीज़ के पास जितने भी प्रोग्राम्स हैं फैकल्टी ऑफ आर्ट्स में है सी एस में है एजुकेशन में है मैनेजमेंट में है और बी एस मैथ है इसमें और सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं ये सारे के सारे आप बैठ के कर सकते हैं तो अगली बात फीस की फीस क्या होगी असल जो इशू है वो फीस का है तो फीस के लिए आपको मैं थोड़ी कैलकुलेशन करके बता देता हूँ आपने चले जाना यूनिवर्सिटी की साइट के ऊपर और एडमिशन के अंदर आप यहाँ पे फीस कैलकुलेटर देख सकते हैं फीस स्ट्रक्चर भी है फीस स्ट्रक्चर में आपको समझा देता हूँ यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर लोकल्स के लिए लोकल्स का मतलब है पाकिस्तानी में जो पाकिस्तान में जो फीस है वो है और बाकी ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए जो फीस है वो यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं एक पूरा चार्ट आपको मिल जाएगा फीस का और ये फीस होती है यूएस डॉलर्स में तो यहाँ पे आ जाएँ कि सबसे पहले अगर आप एडी बी प्रोग्राम यानी दो साल डिग्री करना चाहते हैं इंटर के बाद तो उसमें क्या होगा कि सौ डॉलर जो है वो आ, आपकी एडमिशन फीस है रजिस्ट्रेशन फीस पचास डॉलर पंद्रह डॉलर सेमेस्टर इनोलमेंट फीस और चालीस जो डॉलर है वो है आपके एक सब्जेक्ट की फीस कन्वोकेशन फीस भी पचास में तो पचास रुपये शामिल होगी तो अगर इस सब को कैलकुलेट करें कैलकुलेट करने के बाद कितने डॉलर बनते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ आपने निकाल लेना है कैलकुलेटर है कैलकुलेटर पे हम जरा इसको जमा कर लेते हैं ये आपके सामने सारा हो जाता है ठीक है यहाँ पे ले आते हैं एडीपी की 100, उसके बाद हम जमा करेंगे 50 और 15 और पचास यानी कि ये और ये एक सौ हो गया और ये पंद्रह एक सौ पंद्रह और एक ही चीज ये रह गई है चालीस ये लिखा हुआ है कि टोटल क्रेडिट टोटल ट्यूशन फीस पर क्रेडिट तो एक सब्जेक्ट की जो फीस होती क्रेडिट आवर होते हैं वो तीन होते हैं तो ये आप चालीस नहीं जमा करेंगे आप उसको तीन से मल्टीप्लाई करके चालीस को फिर लिखेंगे यानी चार या बारह तो ये हो जाएगा एक सौ बीस इसमें दो सौ पंद्रह में आप जमा कर देंगे डॉलर आपकी एडमिशन फीस होगी वन टाइम और जो भी इसका रेट होगा चल रहा है वो आप लोग को कैलकुलेट कर लीजिएगा कितना रेट ये बनता है डॉलर्स में पाकिस्तानी ठीक है और अगर आप कैलकुलेट नहीं करना चाहते पाकिस्तान से आप रहते ही वहीं पे हैं तो फिर ज़ाहिर है आपको वो इतना ज्यादा इशू नहीं है ये अब आपने देखना है कि फीस आप पे कर सकते हैं या नहीं इसके बाद आ जाए सेमेस्टर फीस के ऊपर ये तो थी एडमिशन फीस सेमेस्टर फीस इस हिसाब से होगी यानी एक की होती है चालीस डॉलर अगर आप अठारह में रखते हैं तो फिर आप उसको मल्टीप्लाई करेंगे तीन सौ पैंतीस डॉलर एडमिशन फीस हो गई तो मैं लिख देता हूँ इसमें थोड़ी बहुत ही कमी पेशी भी हो सकती है तीन सौ पैंतीस डॉलर ठीक है अब इसमें जो कमी पेशी होगी वो जब आप फॉर्म फिल करेंगे तब आपके सामने जो वो आएगा आप उस हिसाब से फिर देख सकते हैं ये थी एडमिशन फीस अब आ जाए हमारे पास सेमिस्टर फीस टोटल बनेंगे आपके 18 क्रेडिट हावर्स और 18 क्रेडिट हावर्स को जब आप 40 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपकी फीस आ जाएगी तो 18 जरब करेंगे 40 तो ये बनेगी 720 डॉलर्स आपकी सेमेस्टर फीस तीन सौ पैंतीस होगी एडमिशन और सेमेस्टर फीस हो गई सात सौ बीस डॉलर ठीक है ये आपको पे करनी होती है अब इसमें कोई चंद एक छोटी छोटी चीजें आ सकती हैं दस बीस डॉलर की इसमें फर्क आ सकता है तो वो फिर जैसे एडमिशन होगा फिर आपको पता चल जाएगा साथ साथ यानी कि एक आधा वोचर आता है छोटा सा इंडोमेंट फंड वगैरह हो सकता है कि वो बाहर के मुल्क के लिए ना हो और इसमें एक टोटल वो तीन से चार डॉलर का फर्क पड़ेगा जस्ट आपकी पूरी डिग्री में एक दफा तो ये तो वो आ गई आपकी फीस अब आपको बता दूं कि ये जो एडमिशन फीस है ना ये किसी भी डिग्री में एक ही दफ़ा होता है चाहे आप इसको बी एस करें बी एड करें बैचलर करें बी एस है ठीक है बी एस तक तो फीस सभी की सभी सेम है अगर आप एम एस करना चाहते हैं तो उसकी पे थोड़ा सा यहाँ पे चेंज आ जाता है ठीक है जी और मास्टर डिग्री है वो अब यूनिवर्सिटी करवाती नहीं है तो यहाँ से लेकर बी एड एसोसिएट डिग्री बैचलर और इसके बाद बी एस उसके बाद एम एस ये चीज़ें हैं तो ये तो थी फ़ीस यानी आप देख सकते हैं अब ये तीन सौ पैंतीस एक दफ़ा ही है अब अगर आप चार सेमेस्टर की फ़ीस कैलकुलेट करना चाहें ए डी पी डिग्री की तो क्या करेंगे फोर को तो आप मल्टीप्लाई कर देंगे सात सौ बीस डॉलर से जो भी अमाउंट बनेगी वो आपकी अब सेमेस्टर फीस होगी इसको भी कैलकुलेट कर लेते हैं सात सौ बीस जरब चार ये बनेगा अट्ठाई डॉलर्स. अस्सी इसमें कमी पेशी जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वो हो सकती है तो ये तो फीस सिस्टम है यूनिवर्सिटी का अब आ जाएं कि जो है एग्जामिनेशन सिस्टम की तरह होता है इसका एग्ज़ाम जो है ना वो यूनिवर्सिटी चूँकि वहाँ पर बाहर के सिस्टम्स में बाहर के मुल्कों में कोई कैंपस नहीं होते यूनिवर्सिटीज़ के तो हर स्टूडेंट ख़ुद अकेला बैठ के वहाँ पर पे पेपर देता है और उसके लिए क्या होता है कि पेपर देने के लिए यूनिवर्सिटी जो हैं वो आपको कुछ स्पेशल सॉफ़्टवेयर इंस्टॉल कराती है और वो वो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के बाद अपने लैपटॉप के ऊपर और कुछ एक्स्ट्रा कैमरास वगैरह भी लगाने पड़ते हैं आपको तो वो फिर आप कैमरास लगा के और बाकी चीज़ें लगा के आप एग्ज़ाम दे देते हैं सिंगल बैठ के मतलब जो रिक्वायरमेंट होती हैं सिंगली आपके वो कंप्यूटर के ऊपर यूनिवर्सिटी अपने सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेगी आपको ट्रेस करने के लिए देखने के लिए और उसके बाद फिर आप पेपर देने दे सकते हैं ठीक है, है? यहाँ पे एक नोटिस बोर्ड जो यूनिवर्सिटी का है वहाँ पे एक नोटिस मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ रूल्स एंड रेगुलेशन फॉर दीज एग्जामिनेशन एट आउटलाइन इन द फॉलोइंग लिंक इस लिंक के अंदर जो है वो आपको ये बताए गए हैं सारे के सारे रूल्स आप इसको रीड कर सकते हैं डेट शीट कैसे बनानी होती है द टाइमिंग मेंशन ऑन द डेट शीट आर अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम द प्रोसीजर टू मेक डेट शीट इज अवेलेबल इन द फॉलोइंग अब डेट शीट आपको खुद बनानी होती है एग्जाम्स की और वो पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक होती हैं उसमें क्या रूल्स होते हैं तो वो मैं आपको ये ओपन करके दिखा देता हूँ ठीक है यहाँ पे शेड्यूल आया हुआ है जब भी आप पाकिस्तान में पेपर हो रहे होंगे तो वहाँ पे भी आपका जो है ना वो ओपन हो जाएगा ठीक है सिस्टम फिर आपने अपनी डेट शीट बना लेनी है टाइम वगैरह आपका फिक्स हो जाएगा और फिर उसके मुताबिक आप पेपर वहाँ पे बैठ के दे सकते हैं ट्रेवल नोटिस स्टूडेंट्स ट्रेवलिंग टू पाकिस्तान फॉर एग्जाम मस्ट द एग्जाम डिपार्टमेंट वन वीक बिफोर अगर चाहते हैं कि जी मैं एग्जाम जाके पाकिस्तान दूँ तो फिर आपने एक हफ्ता पहले uh, अपने एग्जाम से uh, इस ईमेल के ऊपर आपने यूनिवर्सिटीज को अला देनी है आप ऐसे नहीं कर सकते कि चुपके से वहाँ पे आपका इनमेंट बाहर के स्टूडेंट के तौर पर है और आप चुपके से पाकिस्तान आ जाए तो यहाँ पाकिस्तान में आपका पेपर इस तरह नहीं होगा आपको इन लोगों को इस ई के ऊपर अतला देनी है पहले फिर आपका वो स्टेटस चेंज करेंगे और फिर आप पाकिस्तान में भी आके पेपर दे सकते हैं और अगर आप इस तलाह नहीं देंगे तो फिर ज़ाहिर है आप आ तो जाएंगे लेकिन यहाँ पे आपका पेपर नहीं हो जाएगा एग्जाम सॉफ्टवेयर प्री रेक और उससे पहले क्या जो मैंने आपको बताया था कि आपने जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने हैं ओवरसीज एग्जाम सॉफ्टवेयर एंड रिलेटेड मटेरियल्स हैव बीन मेड अवेलेबल फॉर डाउनलोड्स प्लीज मेक श्योर टू इंस्टॉल द लेटेस्ट एग्जाम एप्लीकेशन अवेलेबल ऑन द लिंक बिलो नीचे लिंक दे दिया जाता है वहाँ पर उसको सारे जो है ना सॉफ्टवेयर बता दिए जाते हैं और वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं अब जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो देख लें पर्सनल विंडो टेन हो या एलेवन हो वो आपका एक सिस्टम आपके पास होना चाहिए डू नॉट यूज मतलब आपने ऐसा कोई सिस्टम इस्तेमाल नहीं करना जो नेटवर्किंग में होता है कि आप ऑफिस में बैठे हैं और ऑफिस में आपके जो सारे सिस्टम है नेटवर्किंग के साथ एडमिनिस्ट्रेशन उसके ऊपर लगी हुई है आप कुछ चीजें ओपन कर सकते हैं कुछ नहीं कर सकते तो आपने इस तरह के सिस्टम पे नहीं बैठना आपका एक सिस्टम फ्री होना चाहिए आपके इस्तेमाल में इनश्योर इंटरनेट कनेक्शन स्टेबल आपका इंटरनेट स्टेबल होना चाहिए और सेट दिफ डिफॉल्ट आपने इंग्लिश लैंग्वेज उसको सेट कर लेना अपने लैपटॉप के ऊपर और अनइंस्टॉल एनी एंटीवायरस सॉफ्टवेयर एंड रिमोट कंट्रोल एप्लीकेशन टीम वीपर के अलावा आपने कोई भी उस तरह की एप्लीकेशन जैसे एनी डेस्क होता है या कुछ और चीज़ें इस तरह होती हैं जो रिमोट एप्लीकेशंस रिमोट कंट्रोल के लिए इस्तेमाल होती हैं वो आपने और एंटी वायरस भी इंस्टॉल अन इंस्टॉल कर देना है और इसके अलावा मैक यूज़र भी अगर किसी के पास मैक विंडो है इस तरह का कोई सिस्टम है वो भी कर सकता है और उसको क्या करना है चेंज करना है वो तरीका है बहरहाल यूनिवर्सिटी की जो टीम्स है ना वो आपका सिस्टम इंस्टॉल खुद करवाती है और उसको चेक भी करती है आपके पेपर से पहले पहले उसके लिए खास दिन बताया जाता है uh, उसके दौरान आपने फिर कर लेना होता है सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन इंस्ट्रक्शन डाउनलोड एंड इंस्टॉल द रिक्वायरमेंट सॉफ्टवेयर एंड एग्जाम एप्लीकेशन ऑन द विंडो सिस्टम फ्रॉम ये एक लिंक है इसके ऊपर जो एप्लीकेशन हैं वो सारी आपको मिल जाएंगी आप ये वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं ये वाली देखिए ना आप इनको डाउनलोड करके वहाँ पे इंस्टॉल कर लेंगे उसमें क्या क्या होगा उसमें विजुअल सी प्लस प्लस ये है वो भी आपको दिया हुआ है ये सारी जितनी भी एप्लीकेशन है ना आपने इंस्टॉल कर लेनी है और उसके बाद क्या है जी आई आर आई यू एन एप्लीकेशन स्टूडेंट मे यूज फोन कैमरा एज ए वायरलेस वेब कैम आपने अपने लैपटॉप के ऊपर एक अलग से कैमरा भी फिक्स करना होता है जो आपको देखता जाएगा उसके लिए आप अपना मोबाइल वाला कैमरा भी इस्तेमाल कर सकते हैं वो किस तरह सेट होगा वो ये लिंक यहाँ पे दिया हुआ है ये सारी चीज़ों का लिंक मैं वीडियो के एंड में डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से देख सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे आपको पूरी डिटेल दी हुई है आपके पेपर की जिस तरह होना है ठीक है ये आपने पढ़ लेना है फीस में आपको बता चुका हूँ फीस का जो स्ट्रक्चर है वो क्या है और इसमें थोड़ी सी माइनर सा अप डाउन हो सकता है और ये सारी की सारी चीजें यहाँ पे आपको मिल जाएंगी अब दोबारा से मैं आपको बता देता हूँ फीस आप जो है ना यूनिवर्सिटी की साइट के ऊपर फीस कैलकुलेटर में भी देख सकते हैं और फीस स्ट्रक्चर में भी देख सकते हैं फीस कैलकुलेटर आपको सारी की सारी फीस कैलकुलेट करके बता देता है कि टोटल आपकी फीस कितनी लगनी है मैंने ए का आपको कहा था यहाँ से आपने चेंज कर लेना है इसको आउटसाइड पाकिस्तान कर लेना है डिग्री प्रोग्राम एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम कर लेते हैं <coughs> और यहाँ से फिर कोई भी डिग्री आप चूज करते हैं जैसे कि फर्स्ट फर्स्ट कर लेते हैं अकाउंटिंग एंड फाइनेंस उसको क्लिक करते हैं उसके बाद शो करते हैं शो करने के बाद आपकी यहाँ पे टोटल फीस आ जाएगी जो आपकी लगनी है यहाँ पे टोटल फीस आ, जो है ना टोटल आपका खर्चा जो आना है वो आना है 2,990 हजार नौ रुपए डॉलर ये आपका खर्चा आना है एडीपी की डिग्री के ऊपर इस तरह अगर आपको कुछ और डिग्री करना चाहते हैं तो इसी इसी कैलकुलेटर के अंदर से आप उसको चेंज करके देख सकते हैं बी का भी आप चेक कर सकते हैं बी अगर आप करना चाहते हैं बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन और उसको यहाँ से आउटसाइड पाकिस्तान करेंगे बी और यहाँ पे आप देखेंगे कि बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन फिर आप शो करेंगे तो आपको यहाँ पे टोटल फीस नज़र आ जाएगी कि आपने टोटल फीस कितनी देनी है मैंने आपको कैलकुलेट करके बताई थी एट ऑफ एडमिशन यहाँ पे दो लिखा हुआ है और मैंने आपको बताई थी 335 डॉलर तो इसमें जो 50 डॉलर है ना वो होंगे आपके एडमिशन चार्जेस जो फर्स्ट टाइम आप एप्लीकेशन फिल करेंगे तो आप पचास डॉलर उसमें वक्त पे करेंगे और बाकी जो है जब आपका फॉर्म आएगा एडमिशन फॉर्म आपका वेरीफाई हो जाएगा चलान आएगा दाखला फीस का वो ऑलमोस्ट दो सौ पचासी डॉलर का होगा बाकी यहाँ पे आप फीस वगैरह इस तरह देख सकते हैं कि आपकी टोटल फीस लगनी कितनी है वो है फीस कैलकुलेटर में और क्या क्या हो सकता है इस यूनिवर्सिटी में वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं फैकल्टीज में जाके और यूनिवर्सिटीज के बारे में जानना चाहते हैं तो फिर आप यहाँ से देख सकते हैं यूनिवर्सिटी का जो स्ट्रक्चर है वो सारा यूनिवर्सिटी की साइट के ऊपर आप सारी की सारी मालूम मिल जाएंगी इन तो उम्मीद है कि ये आपको चीज़ें समझ आ गई होंगी अब बाकी जो है एलिजिबिलिटी के कौन सा क्या कर सकता है मतलब आपकी लास्ट डिग्री क्या है और किस तरह आप उसको कर सकते हैं वो फिर आप अगर आपको ना समझ आए तो वो फिर आप मुझसे पूछ सकते हैं वीडियोस के लास्ट में आप कमेंट्स भी कर दीजिएगा वीडियोस के लास्ट में जैसे आप कमेंट्स करते हैं और उसके अलावा हर फैकल्टीज के अंदर अगर जैसे फैकल्टी ऑफ आर्ट्स है और आप उसमें से बी एस इंग्लिश या कुछ यहाँ से करना चाहते हैं तो उसमें एलिजिबिलिटी भी लिखी होती है जैसे इंग्लिश को अगर हम क्लिक करें तो प्रोग्राम ऑब्जेक्टिव के बाद एडमिशन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है येस इंग्लिश के लिए इंटरमीडिएट आर्कुलेंट क्वालिफिकेशन बारह साल एजुकेशन आपकी चाहिए और उसमें कम अज़ कम फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए इस तरह जो भी डिग्री आप करना चाहते हैं वो आपको उसकी मालूम यहाँ से मिल जाएंगी तो होपफुली ये जो हमारा टॉपिक था कि आप क्या वहाँ से डिग्री कर सकते हैं तो इन बिल्कुल कर सकते हैं मालूम आपको मिल गई हैं कुछ चीज़ें आपके अगर जहन में आएँ तो फिर मुझसे आप पूछ सकते हैं डिस्क्रिप्शन में, में मेरा नंबर भी होगा और नंबर के बाद वहाँ पे आपको मिल जाएगा इन यूनिवर्सिटीज़ का लिंक भी और बाकी सारी भी तो इन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यू कानपुर इसी के ऊपर आपको इस तरह की मालूम मिलेंगे मिलते हैं इन शेक्सट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़